वाह, ये देखो, ये कितनी प्यारी जीव है, देखो कितनी सुंदर है। चलो इसे यहाँ रख देते हैं। अरे वो देखो, अरे यहाँ तो पानी में तैर के खिलौने आ रहे हैं। और ये देखो, ये तो बहुत ही सुंदर बस है। वाह, चलो इसे भी यहाँ रख देते हैं। अभी यहाँ और बहुत सारे खिलौने तैर के आएंगे। ये देखो बच्चों, ये कौन सा खिलौना है? हो वाह, ये तो ट्रेन का इंजन है। वाह, देखो कितना सुंदर है। चलो चलो और देखते हैं और क्या आता है। अरे ये क्या है? हो वाह, ये तो एम्बुलेंस गाड़ी है। और देखते हैं, अरे अरे ये देखो, यहाँ तो हमें एरोप्लेन भी मिला। दुक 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 दुक, वाह। चलो और देखते हैं क्या मिलता है। अरे ये क्या हो सकता है? ओ ये देखो बच्चों, ये तो रेसिंग कार है, इतनी सुंदर है। और ये देखो, ये तो आर्मी तोप वाली गाड़ी है। और देखते हैं और क्या आता है। अरे यहाँ तो देखो लगातार खिलौने आ रहे हैं। और ये देखो, हमें मिली है सुपर बाइक। वाव, चलो इसे यहाँ रखते हैं और देखते हैं। अरे ये क्या हो सकता है? ओ वाह, ये तो किसी गाड़ी का हिस्सा है। ये देखो, इंजन है। वाह, चलो और देखते हैं। अरे ये क्या हो सकता है? हो, ये तो इतनी प्यारी कार है। वाह, पुलिस कार। और देखते हैं। हो, ये क्या है बच्चों? देखो, अरे ये तो फोर्कलिफ्ट गाड़ी है। वाह, जो वजन उठाती है। हु, डंपर ट्रक। देखो कितना सुंदर डंपर ट्रक। वाह, और हमें क्या मिलेगा? देखते हैं देखते हैं। अरे ये क्या हो सकता है? अरे बच्चों ये देखो, ये तो ट्रैक्टर है। वाह, देखो कितना सुंदर ट्रैक्टर है। आज तो मजा आ गया। अरे वाह, ये देखो मिक्सर ड्रम। देखो इसे जल्दी से बाहर निकालते हैं। ये देखो, बहुत ही सुंदर मिक्सर ड्रम है। चलो इसे यहाँ रखते। अरे बच्चों ये देखो, यहाँ टोकरी के नीचे क्या है? चलो इसे हटा के देखते। अरे ये तो बहुत ही बड़ा ट्रक है। ये देखो, चलो इसे वॉश करते हैं और इसे एकदम नया कर देते हैं। चलो वाह, अरे देखो कितना सुंदर ट्रक है, रेड और ब्लू और येलो कलर। चलो इसे यहाँ रखते हैं और देखते हैं, वहां जरूर खिलौने होंगे। अरे ये देखो, यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं मिट्टी में। चलो चलो चलो। अरे देखो, ये तो क्रेन गाड़ी है। वाह, क्रेन ट्रक। चलो इसे यहाँ रख के और देखते हैं हमें क्या मिलता है। आप लोग जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर दो। ओह ये क्या है? हो, ये तो बहुत ही प्यारा मिक्सर ट्रक है। देखो बच्चों, कितना सुंदर ट्रक है। चलो इसे यहाँ नीचे रखते हैं और दूसरा खिलौना मिट्टी से बाहर निकालते हैं। ओ ये क्या है? चलो वॉश करते हैं। अरे ये तो लगता है क्रेन गाड़ी है। वाह, रेड कलर का क्रेन गाड़ी। चलो इसे यहाँ रख के और देखते हैं। अरे ये क्या है? ये तो बहुत बड़ा खिलौना है। चलो इसे वॉश करते हैं। वाह, अरे बच्चों ये देखो। वाह, यहाँ तो हमें बहुत बड़ा ट्रक मिला और कितना सुंदर है। वाह, चलो और देखते हैं। अरे ये क्या है बच्चों? देखो। हो, चलो वॉश करके देखते हैं। अरे ये तो ट्रेन का इंजन है। वाह, ट्रेन गाड़ी। जुक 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 जुक। वाह, चलो और देखते हैं। अरे ये क्या है? चलो इसे वॉश करते हैं। अरे बच्चों, ये तो एरोप्लेन है। वाह, बूम, कितना प्यारा एरोप्लेन है। चलो इसे यहाँ रखते हैं और देखते हैं मिट्टी में क्या दबा हुआ है। ओ ये क्या है? अरे ये तो मुझे रेसिंग कार लगती है। हाँ बच्चों ये देखो, कितनी सुंदर गाड़ी है। वाह, चलो इसे भी यहाँ रख के देखते हैं और हमें क्या मिलता है। हाँ ये देखो। वाह, ये क्या हो सकता है? अरे ये तो बस है। देखो कितनी सुंदर बस है। वाह, चलो चलो इसे यहाँ रख के और देखते हैं हमें क्या मिलता है। हाँ ये देखो, यहाँ कुछ है। अरे वाह, ये कितना बड़ा खिलौना है। चलो इसे वॉश करते हैं। क्या हो सकता है बच्चों? ओ वाह, सुपर
कार, ये देखो रिमोट कंट्रोल वाली कार। आज तो मजा आ गया। हमें यहाँ से देखो बच्चों, कितने सारे खिलौने मिले, ये देखो। वाह। चलो बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।